तो वेलकम बैक इन न्यू वीडियो। दोस्तों आज का हमारा टॉपिक है मॉइस्ट कफ, जिसे हम बलगम वाली खांसी कहते हैं। इस सिरप का रिजल्ट बहुत ही अच्छा है। दोस्तों अगर आप खांसी से परेशान हैं, आप सिरप ग्रीनकिड्स BM का यूज़ अपने डॉक्टर के परामर्श से कर सकते हैं तथा ग्रीनकिड्स BM आपको टैबलेट फॉर्म में भी दोस्तों मिल जाएगा मार्केट में। दोस्तों अगर आप सिरप फॉर्म नहीं प्रयोग कर सकते हैं तो आप दोस्तों टैबलेट ग्रीनकिड्स BM का यूज कर सकते हैं दोस्तों, जिससे आपको खांसी से राहत मिल जाएगी। दोस्तों आपको ये बहुत ही अच्छी MRP पे मार्केट में अवेलेबल मिल जाएगी। दोस्तों हम बात कर लेते हैं टैबलेट की। दोस्तों टैबलेट आपको 19 रुपये 50 पैसे में मार्केट में अवेलेबल मिल जाएगी तथा सिरप आपको दोस्तों 116 रुपये में मिल जाएगी अवेलेबल मार्केट में। दोस्तों अब हम इसके कंपोजिशन की बात कर लेते हैं। दोस्तों इसमें कंपोजिशन टर्ब्यूटेलन सल्फेट एंड ब्रोमहेक्सिन हाइड्रोक्लोराइड होता है दोस्तों, तथा इसमें फ्लावर्ड दोस्तों सनसेट येलो होता है दोस्तों। थैंक यू ऑल दोस्तों।